अरे देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पर तो बच्चों एक ट्रॉली खड़ी हुई है और देखो इसके पास में, अरे वाह बच्चों, एक और ट्रॉली। बहुत अच्छा। और ये क्या? अरे देखो बच्चों, एक यहाँ पर भी ट्रॉली है और ये देखो बच्चों, एक यहाँ पर भी। बच्चों यहाँ तो बहुत सारी ट्रॉलियाँ हैं। बच्चों कितनी ट्रॉलियाँ हैं? 1 2 3 4। वाह बच्चों, 4 ट्रॉलियाँ हैं। और ये क्या? अरे ट्रॉलियों के बीच में ये क्या है? ओहो, ये तो फावला है बच्चों, मिट्टी भरने वाला फावला। लगता है बच्चों ये सभी ट्रॉलियाँ मिट्टी ले जाने के लिए खड़ी हुई हैं। वाह मजा आएगा बच्चों। लेकिन बच्चों ट्रॉलियों के ट्रैक्टर कहाँ हैं? देखो ट्रैक्टर तो यहाँ पर नहीं है। बच्चों ट्रैक्टर कहाँ चले गए? अरे देखो यहाँ तो एक रास्ता बना हुआ है, कहीं ट्रैक्टर यहीं पर तो नहीं चले गए। चलो चलो बच्चों, इसी वाले रास्ते से चलते हैं। चलो चलो, कहाँ है ट्रैक्टर? चलो चलो। अरे ये क्या? अरे देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर खड़ा है और लेकिन ये तो बच्चों देखो पानी के अंदर खड़ा हुआ है। और ये क्या? अरे देखो बच्चों, दूसरा वाला ट्रैक्टर, ये भी पानी के अंदर खड़ा हुआ है। और ये देखो यहाँ पर जॉन डियर ट्रैक्टर, ये भी पानी के अंदर ही है। और ये देखो आयशर ट्रैक्टर भी। बच्चों ये सभी ट्रैक्टर अपनी ट्रॉलियों को छोड़ करके पानी के अंदर आ गए। अरे अरे चलो चलो, देखो तुमको ट्रॉलियाँ लेकर जानी है सभी ट्रैक्टरों को। चलो ट्रॉलियों के पास चलो, पानी से बाहर चलो। चलो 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 चलो। वाह देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर तो अपनी ट्रॉली के पास आ गया। बहुत अच्छा। चलो बच्चों अगला ट्रैक्टर लाते हैं इसी वाले रास्ते से। चलो चलो, ये देखो ये रहा अगला ट्रैक्टर। चलो चलो इसी वाले रास्ते से, अब तुम भी चलो ट्रॉली के पास। ये देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर भी आ गया। चलो चलो एक और ट्रैक्टर लाते हैं बच्चों। ये देखो, चलो चलो जॉन डियर ट्रैक्टर। चलो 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 चलो। वाह ये देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर आकर खड़ा हो गया। चलो चलो बच्चों, एक और ट्रैक्टर है आयशर ट्रैक्टर। ये देखो ये रहा। चलो चलो पानी से होकर के बाहर आ जाओ इस वाले रास्ते से और अपनी ट्रॉली के पास चलो। ये देखो बच्चों, ये सभी ट्रैक्टर आ गए हैं, देखो अपनी अपनी ट्रॉलियों के पास। वाह चलो चलो बच्चों, इन सभी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों को जोड़ते हैं। पहले इसको जोड़ेंगे, वाह, और इसको भी जोड़ेंगे। बहुत बढ़िया। और ये देखो एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर भी है। देखो बच्चों, हमने सभी ट्रॉलियों को जोड़ दिया, ट्रैक्टरों को बाहर निकाल करके पानी से। चलो अब ये मिनी ट्रैक्टर बच्चों मिट्टी लेकर जाएंगे ट्रॉली में। चलो फावले की मदद से बच्चों ट्रॉलियों में मिट्टी भरते हैं। ये देखो, वाह देखो बच्चों, ये ट्रॉली तो भर गई। जाओ मिनी ट्रैक्टर, तुम्हारी ट्रॉली भर गई, जाओ लेकर के फटाफट। वाह एक ट्रैक्टर तो गया बच्चों। देखो बच्चों स्वराज ट्रैक्टर, चलो इसकी ट्रॉली भी भरते हैं बच्चों। ये देखो और भरेंगे। वाह वाह देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर की ट्रॉली भी भर गई। चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर, तुम भी जाओ। वाह स्वराज ट्रैक्टर भी गया बच्चों। अब देखो जॉन डियर ट्रैक्टर, चलो इसकी ट्रॉली भी भरेंगे बच्चों मिट्टी से। ये देखो, वाह देखो बच्चों, इसकी ट्रॉली भी भर गई। जाओ जाओ जॉन डियर ट्रैक्टर, तुम भी जाओ अपनी ट्रॉली लेकर। देखो बच्चों जॉन डियर ट्रैक्टर भी चला गया। अब तो आयशर ट्रैक्टर बाकी है, चलो इसकी ट्रॉली भी भर देते हैं। ये देखो, वाह बच्चों देखो, यहाँ पर आयशर ट्रैक्टर की ट्रॉली भी भर गई। चलो चलो तुम भी जाओ अपनी ट्रॉली लेकर। और देखो ट्रॉलियों को छोड़कर मत जाना फिर कभी पानी के अंदर। जाओ जाओ। वाह देखो बच्चों, आयशर ट्रैक्टर भी चला गया और सभी ट्रैक्टर चले गए बच्चों ट्रॉलियों को लेकर। बच्चों आज की वीडियो में तो इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय बच्चों।